अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर आफियत होंगे। मोहम्मद यूसुफ से बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। सबसे पहले मैं अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त एक ज़बरदस्त है कि मैं आपको प्योर राजनपुरी गुलाबी और पट्ठे में आपको दिखा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही हैप्पी आउट क्लास में आपको बहुत स्पेशल एक ब्रीड दिखा रहा हूँ। न्यू फार्मिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ब्रीड। जो मेरा दोस्त दिलचस्पी रखता है, फार्मिंग करना चाहता है, फार्मिंग का शौक़ रखता है, ये उनके लिए बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त स्पेशल बकरियाँ। हर जानवर अल्हम्दुलिल्लाह इसमें एक से बढ़कर एक है, ओरिजिनल क्वालिटी में मेरे दोस्त। और कोई इसमें जानवर ऐप नुक्स वाला नहीं है, ऐप नुक्स से पाक हैं। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारा सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करें तो मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। मेरे दोस्त टोटल जो लाट के हिसाब से मैं आपको जानवर दिखा रहा हूँ ना, ये हैं 20 और जानवर। इसमें मेरे 3 मेल आ रहे हैं, बाकी जो 17 हैं ना वो फीमेल आ रहे हैं। टोटल 20 ना अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान जामपुर रोड पोलशिरा बिस्मिल्लाह गोट फार्म, ये मेरी लोकेशन है। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। मेरे दोस्त ये जो पट्ठे हैं ना, ये अभी क्रॉस मांग रही हैं और अभी हमने बकरे भी छोड़ दिए, क्रॉस मांग रही हैं। और ये 2 महीने तक ना ये सब के सब अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह ये क्रॉस हो जाएंगी। और इनकी एज वज़न वो भी मैं आपको बताता हूँ कौन क्या इनकी एज है। और मेरे दोस्त इनकी कम से कम मेरे दोस्त 7 महीने और 9 महीने इनकी एज है। 7 महीने से रख 9 महीने इनकी एज है। और मुँह से तमाम के तमाम खीरी हैं, कोई इसमें अल्हम्दुलिल्लाह 2 दांत 4 दांत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिव डबल हड्डी में जानवर है। अगर आप अच्छी एक फार्मिंग और अच्छा एक बिज़नेस, अच्छा एक कारोबार करना चाहते हैं, प्रॉफिट वाला काम करना चाहते हैं, आपके लिए ज़बरदस्त है। और मेरे दोस्त इनको पाकिस्तान में कहीं भी कोने पे आप रखना चाहते हैं, फ़र्ज़ करें आप आसानी के साथ आप बेफिक्र होकर आप इनको रख सकते हैं। भूखे जानवर हैं मेरे दोस्त, अभी तक इनको खिलाया पिलाया कुछ भी नहीं है। भूखे जानवरों की वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। भूखे जानवरों की वीडियो को बनाने का मकसद ये होता है इसमें जानवर जो है ना सही तरह से कंफर्म और नज़र आ जाता है मेरे दोस्त। और चीज़ें आपके सामने हैं, एक्टिव हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ऑल पूरा पाकिस्तान में इनको कहीं भी कोने पे रखें, आप बेफिक्र होकर आप इनको रख सकते हैं। और टोटल मेरे दोस्त हैं 20 नग हैं और अच्छी क्वालिटी वाली अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त है मेरे दोस्त। ये आप खुद अंदाज़ा लगा दें इसमें कितना फ़ायदा होगा, क्या फ़ायदा होगा इसमें मेरे दोस्त। बहुत ही फ़ायदा है, बरकत वाला काम है और ये बिस्मिल्लाह पढ़ के काम करें। और मेरे दोस्त बकरियां जो है ये है ना, ये साल में 2 बार बच्चे देती हैं। मैं इस वजह से मैं अपने दोस्तों को कहता हूँ अगर ये आप पट्ठे रखेंगे ना, ये आपके पास होके क्रॉस हो, आपके पास होके बच्चे देगी ना, आपको उसमें ज़्यादा इजाफा और फ़ायदा हो जाएगा जब आपके पास बच्चे देगी। हम ऐसी बड़ी बकरी जो मेरे दोस्त हम देते हैं ना, जो बच्चों के साथ जब बिल्कुल तैयार होते हैं ना, वो हम देते हैं 80-90 हज़ार की हम देते हैं। और आप भी इसी तरह कर सकते हैं, अगर हमसे लें हम भी इसी तरह देंगे। अगर आप खुद भी सेल करें आप भी कर सकते हैं इसी तरह की सेल। और आल पूरे पाकिस्तान में इनको कहीं भी रखना चाहें और अच्छी और पाल सकती है। मेरे खूबसूरती में कोई भी कमी नहीं है। राजनपुरी प्योर अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी और यही क्वालिटी होती है। एक जो 2-3 पट्ठे आ रहे हैं जो डब में आ रहे हैं, डब में भी आ रही है ना, लेकिन खूबसूरती नस्ल वाले आ रही हैं। ये देखें, जैसे आप इनके डब भी देखिए माशाल्लाह खूबसूरत हैं। और चीज़ है आप देख लें, तारीफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी मिसाल आप खुद ही है। अगर एक अच्छा कारोबार बिज़नेस प्रॉफिट वाला काम करना चाहते हैं, आप ये काम लाजम करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। अगर इससे अलावा किसी और नस्ल के जानवर लेना चाहते हैं, या बड़ी बकरियां या पट्ठे और या कोई और तरह के जानवर लेना चाहते हैं, छोटे बड़े तमाम वैरायटी के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जानवर होते हैं। 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे जब मुंदरे वो भी लेना चाहें, छतरे वो भी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह होते हैं। और विरासत से काम करें अल्हम्दुलिल्लाह। जानवर हमारे पास एक से बढ़कर एक है। जितना आपको जानवर चाहिए, 10 चाहिए, 20 चाहिए, 50, 100, जितना भी जानवर आपको चाहिए इंशाल्लाह आपको इंतहाई और मुनासिब और इंशाल्लाह अच्छे रेट पे आपको मिलेगा। हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास क्वालिटी मौजूद होती है। अगर मेरे दोस्त आपको इससे बगैर आपको इन्फॉर्मेशन जब मालूमात चाहिए आपको वो भी मिल सकती है। अगर आप किसी भी नस्ल के जानवर पूछना चाहते हैं, हमसे लेना चाहते हैं, आपको इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। और आल पूरा पाकिस्तान में मेरी कार्गो सर्विस मौजूद है, मैं कार्गो करने के लिए तैयार हूँ। खुद आना चाहें अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम। आए हमें खिदमत करने का मौका दें, खुद भी आ सकते हैं। और लोकेशन मैंने आपको बता दी, डेरा गाजी खान है
जंप रोड पलशुरा बिस्मिल्लाह गोट फार्म। लोकेशन मेरी ये है और ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर। आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारे सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटी के निशान को प्रेस करें तो मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। और ये देखिए मेरे दोस्त जो बकरे इसमें आ रहे हैं ना, ये वाला बकरे है माशाल्लाह ज़बरदस्त बकरे माशाल्लाह, बहुत ही नस्ल वाले बकरे हमने छोड़े हुए हैं, क्योंकि नस्ल वाले इस वजह से छोड़ते हैं आगे ब्रीड जो है ना अच्छी ब्रीड और अच्छी नस्ल हो, इस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह अपने दोस्तों को अच्छी ब्रीड अच्छी नस्ल हम अपने दोस्तों को दिखाते हैं। और हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जानवर होते हैं। और अगर 4 लें या 5 लें, जितना मेरे पास मेरे दोस्त आपके पास गुंजाइश है ना, आप गुंजाइश के मुताबिक आप ले लें, जितना आपके पास गुरफा तो उसके मुताबिक आप ले लें। लेकिन काम ये लाजम करें, 2 4 5 10 से जितना भी आप काम करना चाहिए काम लाजम करें, इंशाल्लाह आपको इस काम में बहुत ही फ़ायदा होगा मेरे दोस्त। अगर इसको कहीं भी आप रखना चाहें पाल सकती हैं, लेकिन इनको थोड़ी भूसा बच डालें, आप साबुत चारा डालें। और देखिए हमने भी इनको चारा डाला हुआ सब्ज़, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आराम से खाती है, लेकिन इतना नहीं डाला क्योंकि अभी चला फिरा के दिखा रहे हैं। लेकिन हम तो यही डालते हैं, अगर आप इससे ज़्यादा अच्छी खुराक देंगे वो ज़्यादा आपको ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा, ज़्यादा अच्छी मतलब है हाइट करेंगी, जल्दी ग्रोथ करेंगी और एक्टिव हो जाएंगी, बच्चे भी ज़्यादा अच्छे एक्टिव देंगे। और मेरे तो लाट इस वजह से हम ये बकरी को ना क्रॉस करवाते हैं ना, क्यों ज़्यादा नस्ल एक अच्छी हो जाती है, ब्रीडिंग अच्छी होती है, दूध इनका ज़्यादा अच्छा खासा होता है और माशाल्लाह बहुत फ़ायदा उसमें हो जाता है। अगर आप कोशिश किया करें, आप लेट क्रॉस करेंगे, लेट कराने का मकसद होता है और नस्ल ज़्यादा आगे अच्छी बढ़ सकती है। मैं तो अपने दोस्तों को यही गुजारिश करता हूँ, लेकिन वैसे मेरे दोस्तों की जो मर्ज़ी हो उसी तरह आप करें। और ये देखें मेरे जो छोटी भी आप देखें, इनके फेस और नकोड़े आप इनके देखें, छोटी चीज़ भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। और देखिए हर जानवर अल्हम्दुलिल्लाह इसमें एक से बढ़कर के डबल हड्डी में कोई इसमें ऐप नुक्स वाला जानवर नहीं है, ऐप नुक्स है अल्हम्दुलिल्लाह पाक है, कोई इसमें जानवर मसला मिसाल वाला नहीं है। देखिए मेरे तो क्रॉस होने वाली बकरियां हैं और जितना जल्दी हो सके आप मुझसे रब्ता करें। पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ, आप जब बिस्मिल्लाह को फार्म पे आप आएंगे ना 3000 4000 आपको फी जानवर आपको सस्ता मिलेगा। अगर किसी और फार्म पे आप जाते हैं देखने के लिए, जब मिलने के लिए 2 तो 3 नस्लें मिलती होंगी, जब मेरे पास आएंगे बिस्मिल्लाह को फार्म पे आप आएंगे ना इंशाल्लाह आपको तमाम वैरायटी आपको मिलेगी। दूर से वीडियो बना के दिखा रहा हूँ मेरे दोस्त, ऊपर कैमरा के वीडियो बना रहा हूँ और इसका मकसद ये होता है इसमें जानवर जो है ना वो सही तरह से और कम फार्म और नज़र आ जाता है मेरे दोस्त। और इनकी मेरे दोस्त प्राइस बताता हूँ जी मेरे दोस्त, मैं आपको ना इनकी प्राइस बता रहा हूँ मेरे दोस्त। प्राइस मेरी फाइनल होगी एक होगी, अगर अलग लें 2 4 इसमें अपनी मर्ज़ी के लें तो, लेकिन उनका रेट का थोड़ा बहुत फ़र्क होगा। अगर पूरी आप लाट उठाना चाहते हैं पूरी लाट का जो रेट होगा एक होगा मेरे दोस्त। और इनकी प्राइस जो है मेरे दोस्त वो सिर्फ होगा 16000 के हिसाब से। अगर लाट के हिसाब से मेरे दोस्त आप उठाएँ तो 16000 के हिसाब से दूँगा। अगर इसमें अलग लें अपनी मर्ज़ी की अपनी चॉइस करें, लेकिन उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा। टोटल मेरे दोस्त नाग हैं 20 नाग हैं मेरे दोस्त, ठीक है मेरे दोस्त। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारे सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करें तो मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, हमें दीजिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।